हेलो गाइज, तो कैसे हो आप लोग। आगे हूँ मैं एक और ब्रांड न्यू वीडियो के साथ। तो गाइज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लेविन्हो के बारे में। तो आज मैं आपको बताऊंगा लेविन्हो के टायर वगैरह के बारे में और इसकी मतलब कि सारी प्रोफाइल के बारे में आपको बता दूंगा। तो ये मैंने इसकी आईडी सर्च की थी मेरे पास, मैंने कॉपी की हुई थी, मैंने इधर पेस्ट किया और ये आ गया लेविन्हो। हम इसकी आईडी को ओपन करते हैं इधर से। तो भाई आप ये देख सकते हैं भाई ओरिजिनल लेविन्हो ही है। इनका ये वाला क्लैन है, मैंने इसके नाम से है शायद। तो इधर आप देख सकते हैं इसका स्टैटिक्स। यहाँ पे भाई ये यूरोप में खेल रहे हैं। तो ये आप देख सकते हैं इसके स्टैटिक्स को। भाई इसने 459 मैचेस प्ले किए हुए हैं, जिन इसकी केडी है 5 की केडी है भाई। और 2138 किल किए हुए हैं भाई। मोस्ट किल अभी तक 24 हैं। ये इस सीज़न की मैं बात कर रहा हूँ। ये यूरोप में खेलता है सिर्फ, आई थिंक एशिया में भी नहीं खेला, साउथ अमेरिका में भी नहीं खेला, मिडिल ईस्ट में भी नहीं खेला भाई। ये सिर्फ खेलता है भाई यूरोप में। और ये आप देख सकते हैं इस बार ये जो इस सीज़न में है अभी डायमंड 3 पे देख लो भाई। ये डायमंड 3 पर वीडियोस डाल रहा है भाई इस सीज़न की। अभी तक ये डायमंड 3 पे है। अब हम स्टार्ट करते हैं, हर सीज़न में इसकी रैंक चेक करते हैं। तो देखते हैं भाई, हम सीज़न 2 में देखते हैं प्लाटिनम 4 पे समझ लो। ये सीज़न 2 में तो खेला ही नहीं है ना। तो भाई नंबर 3 सीज़न 3 में देखते हैं। सीज़न 3 में भाई एस लगाया है, बहुत ही अलग कारकर्दगी है भाई ये वाली। सीज़न 3 में भाई एस लगा लिया है भाई साहब ने। तो चलिए जाते हैं, मोस्ट किल्स भी चेक कर लेते हैं वैसे सीज़न 3 के मोस्ट किल्स हैं 33। आप देख सकते हैं इधर। और 7 की केडी रही है। 1015 मैचेस प्ले किए हैं भाई। तो हम फिर से भाई जाते हैं उधर ही और सीज़न 4 में देखते हैं क्या हिसाब किताब है। सीज़न 4 में भी एस लगाया है। उसके बाद चेक कर लेते हैं भाई सीज़न 5 में अभी क्राउन 5 पर रहे हैं भाई, क्राउन 5 पे। तो सीज़न 6 में चेक कर लेते हैं। इधर डायमंड 4 पे भाई ये वीडियोस डालता रहा है भाई। ये देख सकते हो आप, सीज़न 6 में ये सिर्फ डायमंड 4 तक गया है और ये वीडियोस डाल रहा था। उसके बाद सीज़न 7 पे आते हैं। सीज़न 7 में ये डायमंड 5 तक रहा है भाई, जो कि भाई डायमंड 5 पे डायमंड वगैरह के रैंक में तो बहुत ही इजी प्लेयर आते हैं भाई, आपको भी पता है, आप भी खेलते होंगे। तो 8 पे जाते हैं। 8 में क्राउन 3 है। क्राउन तक तो बंदा मोबाइल पे मतलब कि इजी पहुंच जाता है और क्राउन के प्लेयर को भी मारना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट रही है। तो अब हम चलते हैं यहाँ से सीज़न 9 पर। सीज़न 9 में देखो भाई इसकी है रैंक डायमंड 1। चलो ठीक है, गुजारा है भाई ये वाला, लेकिन फ़ायदा इसका भी नहीं है क्योंकि किल तो भाई बोट्स वाले ही होंगे इधर भी। सीज़न 10 में आते हैं भाई। सीज़न 10 में इन्होंने किया है क्राउन 3 में भाई। ये वाली इनकी रैंक है क्राउन 3। सोलो वर्सेस स्क्वाड ही खेलते रहते हैं भाई। जब देखो इतने किल भाई, ये देख सकते हो एक बार भी कॉन्क्वेरर नहीं लगाया भाई, एक बार भी। उधर हमारे भाई एनोनिमस भाई है, उन्होंने भाई एस और कॉन्क्वेरर वगैरह तो वो लगाते रहते हैं, आप सबको पता है उनका। तो भाई ये थी इसकी आईडी का प्रीव्यू। अगर अब आपको पता चल तो गया होगा भाई, ये छोटी रैंक वाले बंदों को किल करके बहुत मज़े से कह रहे होते हैं भाई इतने किल कर लिए हमने। ये देख सकते हो आप, मोस्ट किल्स अभी 33 थे इनके सीज़न 10 में। और इस सीज़न में अभी आपको पता है इस सीज़न में 24 किल हुए हैं मोस्ट। और ये हेडशॉट भी 24% हुए हैं। तो भाई पाकिस्तान के यार ऐसे बहुत से प्लेयर हैं जो कि मेहनत कर रहे हैं और उनकी रैंक इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छी है भाई। आप अगर पाकिस्तान से हो तो भाई उन प्लेयर्स को सपोर्ट करो। मैं ये नहीं कहता कि भाई इसको छोड़ दो, इसको भी भाई सपोर्ट करो, लेकिन जिनको वाकई ज़रूरत है सपोर्ट की भाई उनको ज़्यादा सपोर्ट दो। ये तो भाई पहले से ही रैंक है भाई, इसको अब सपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। इसको सपोर्ट मिल रही है, पब्लिक इसकी है भाई। आप किसी बंदे को भाई शुरू से लेके आओ ना जो कि अच्छा खेल रहा है। पाकिस्तान में आजकल वो थंडर नाम से, उसके भी 300 सब्सक्राइबर है, लेकिन उसके भी गेम काफ़ी है और उसका टायर भी अच्छा है इससे। उसके अलावा आपको पता होगा एक्सप्लोडर्स के नाम से है पाकिस्तानी, वो भी अच्छा खेलता है। मैं चैनल की लिंक वगैरह दे दूंगा उनकी, जो पाकिस्तान के अच्छे प्लेयर खेल रहे हैं आजकल, उनकी केडी वगैरह अच्छी है, तो उनका प्लीज़ चैनल चेक कर लेना। और इसकी आईडी तो मैंने आपको दिखा ही दी है भाई। देखो भाई यूट्यूब की कमाई सारी इस पर लगा रखी है इसने भाई। बस इसके सिवा और क्या बताऊँ भाई इनके बारे में। ये बस आवाम को भाई इन्होंने कभी, मेरे ख्याल में तो ये पहुंचेंगे नहीं कॉन्क्वेरर पे। अगर आपको लगे तो भाई
करते रहे, इसको सब्सक्राइब वगैरह करो, इसको ठोको लाइक। और अगर आपको ये वाली मेरी वीडियो अच्छी लगे तो भाई मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि भाई यही ज़िंदगी के अच्छे फैसले हैं भाई। आप मुझे सपोर्ट करोगे भाई, आपकी ज़िंदगी का ये बहुत ही अच्छा फैसला होने वाला है। आपने बस सब्सक्राइब का बटन दबाना है और साथ वाले बेल आइकन को भी दबा देना, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे भाई। तो मैं जल्द मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए भाई अल्लाह हाफिज़।